नमस्कार दोस्तों, गेट सक्सेस 247 की एक और नई वीडियो में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों लेके आ चुका हूँ आप सभी के लिए रेलवे एनटीपीसी 2019 के लिए मैथमेटिक्स का टॉप 10 क्वेश्चन का एक और वीडियो, और ये हमारा टॉप 10 क्वेश्चन का पार्ट नंबर 4 है। इससे पहले मैंने मैथमेटिक्स के टॉप 10 क्वेश्चंस के 3 पार्ट दे दिए हैं। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखे हैं तो चैनल पर आके देख लेना, यहाँ ऊपर वाइट लाइन में लिंक आ रहे होंगे। तो दोस्तों आज के वीडियो में भी टॉप 10 क्वेश्चन होने वाले हैं, जिसमें से ज़्यादातर क्वेश्चन फास्ट कैलकुलेशन पे बेस होंगे। तो ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन का जवाब देने की कोशिश करना और वीडियो के लास्ट में अपना स्कोर जरूर बताना। अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर देना, साथ साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर देना। अब स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। आज का हमारा पहला क्वेश्चन क्या कहता है कि निम्न में से कौन सी अभाज्य संख्या नहीं है, यानी कि कौन सा एक ऐसी वैल्यू है जो प्राइम नंबर नहीं है। 3 वैल्यू इनमें से प्राइम नंबर होगी, एक नहीं होगी, वो आपको पहचान लेनी है। थोड़ा सा आप पहले टाइम ले लीजिए, फिर मैं आपको पूरा इसका सॉल्यूशन करके बता दूंगा। तो लगभग आपने आंसर सोच लिया होगा और आंसर कर भी रहे होंगे। सबसे पहले मैं आपको इसका आंसर बता देता हूँ। पहला ऑप्शन आपका यहाँ से करेक्ट हो जाएगा 1001। ये एक प्राइम नंबर नहीं है, यानी कि अभाज्य संख्या नहीं है। बाकी 1301, 1601 और 1901 ये तीनों ही आपकी अभाज्य संख्याएं हैं, यानी कि प्राइम नंबर्स हैं। तो बेसिकली प्राइम नंबर क्या होते हैं आप सभी को पता है, नहीं पता है तो बता देता हूँ। ऐसे नंबर जो या तो 1 से डिविजिबल हो या फिर खुद से सेल्फ डिविजिबल हो, यानी कि जो खुद का नंबर है सिर्फ उसी से डिविजिबल हो, उसके कोई अदर फैक्टर ना हो। और 1001 एक ऐसा नंबर है जिसके 1 के अलावा भी अदर फैक्टर्स है, खुद को नंबर के छोड़ के भी। 7 भी है, 11 भी है और 13 भी है, यानी कि ये एक प्राइम नंबर नहीं है, अभाज्य संख्या नहीं है। तो पहला ऑप्शन आपका यहाँ से करेक्ट हो जाता है। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन क्या कहता है कि समीकरण को हल करने के लिए सबसे उपयुक्त विकल्प को चुनें। आपके पास ये वाली इक्वेशन है, और मैंने वीडियो के स्टार्टिंग में पहले ही आपको कहा था कि आज के जो वीडियो में क्वेश्चंस होंगे, ज़्यादातर जो क्वेश्चन होंगे वो कैलकुलेशन बेसिस पे होंगे। तो फटाफट से आपको कैलकुलेशन करनी है और इसका जवाब सोच के रखना है, फिर मैं आपको पूरा सॉल्यूशन के साथ इसका जवाब बता दूंगा। पेन पेपर लेके बैठना ताकि सॉल्यूशन आप कर सको। अगर माइंड में सॉल्यूशन कर सकते हो तो बहुत अच्छी बात है। तो सबसे पहले मैं आपको इसका आंसर बता देता हूँ। तीसरा ऑप्शन आपका यहाँ से करेक्ट हो जाएगा। आंसर आएगा आपका 110। 110 आपका आंसर आ रहा है। कैसे आ रहा है देखिए, 90 डिवाइडेड बाई 6, इसे सॉल्व करोगे तब आपका आ जाएगा 15। फिर आपका मल्टीप्लाई का साइन, फिर ब्रैकेट के अंदर आपको दे रखा है 24 माइनस 8 डिवाइडेड बाई 4। तो सबसे पहले इसके अंदर डिवीजन का होगा, तो 8 डिवाइडेड बाई 4 यानी कि 2, और आपका है 24। तो ये कर सकते हैं। और डिवाइडेड बाई 3 बाहर आई, तो इसको सिंपल अगर मैं लिखूँ तो 15 यहाँ पे लिख सकते हैं। और इसको आप सॉल्व करोगे 24 माइनस 2, तो ये आपका हो जाएगा कितना 22। और डिवाइडेड बाई 3 है तो डिवाइडेड बाई 3 हम ऐसे लिख सकते हैं। तो ये हो जाएगा 3 5 15, और 22 मल्टीप्लाई बाई 5 आपका होता है 110, यानी कि 110। तो तीसरा ऑप्शन आपका यहाँ से करेक्ट हो गया। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। क्या कहता है हमारा अगला क्वेश्चन कि समीकरण को हल करने के लिए सबसे उपयुक्त विकल्प को चुनें। फिर से आपका कैलकुलेशन बेसिस का क्वेश्चन है, फटाफट से सॉल्व कीजिए। जितना कम टाइम में सॉल्व करोगे आपके लिए उतना ही फ़ायदेमंद रहेगा और आपकी प्रैक्टिस उतनी ही अच्छी होगी। आपके सामने 15.5 मल्टीप्लाई बाय 1.2 पॉइंट्स में है, तो देखिए जो भी आप ट्रिक लगा सकते हो लगाइए और फटाफट से आंसर निकालिए। तो यहाँ पे दोस्तों इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा सेकंड वाला 18.6। इन दोनों को जब आप मल्टीप्लाई करोगे तो आपका जो आंसर आएगा वो आ जाएगा 18.6। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। क्या कहता है हमारा अगला क्वेश्चन कि समीकरण को हल करने के लिए सबसे उपयुक्त विकल्प को चुनें। फिर से आपका एक कैलकुलेशन बेसिस का क्वेश्चन है। 11 डिवाइडेड बाई 8 मल्टीप्लाई बाई 56 डिवाइडेड बाई 33, और इसका जो भी आंसर आएगा वो आपको निकालना है। वो आपको निकालना है मिक्स फ्रैक्शन में, क्योंकि आप चारों ऑप्शन देख सकते हो, चारों ऑप्शन मिक्स फ्रैक्शन में दे रखे हैं। सीधा कोई डायरेक्टली आंसर आपको नहीं दे रखा है, तो जो भी आंसर आएगा उसको आपको मिक्स फ्रैक्शन में चेंज करके फिर आपको आंसर निकालना होगा। तो निकालते रहिए साथ साथ में क्वेश्चन, जवाब बताइए क्या होगा। तो देखिए इसे पहले हम सॉल्व कर लेते हैं। आंसर आप निकालते रहिए साथ साथ में। देखिए 11 से 33 कैंसिल हो सकता है, 11 3 सा होता है 33, और 8 से ये कैंसिल हो सकता है, 8 7 से आपका हो जाएगा 56। तो ये आपका जो आंसर आएगा वो आएगा 7 डिवाइडेड बाई 3। अब ये आपको निकालना मिक्स फ्रैक्शन में। जिनको निकालना नहीं आता है वो देख लीजिए, जिनको आता है अच्छी बात है, लेकिन जिनको नहीं आता उनके लिए बता रहा हूँ। 7 डिवाइडेड बाई 3 करना है, 3 2 सा आपका हो जाता है 6 और 1 आ जाता है। सिंपल सा बता रहा हूँ, जिन्हें पता है देखिए अच्छी बात है, जिन्हें नहीं पता मैं उनके लिए बता रहा हूँ। 3 आपका यहाँ पे और 2 है और ये 1 है, ये तीनों वैल्यू यूज़ आती है। तो जो आपका यहाँ पे आंसर होगा करेक्ट वो हो जाएगा फोर्थ वाला 2 1/3।
जो ऊपर वाली आपकी वैल्यू आती है वो सबसे पहले लिखी जाती है, जो आपका रिमाइंडर यानी कि लास्ट में जो बचता है वो फिर आ जाता है, और जिससे आपने डिवाइड किया है 3 से किया है तो वो आ जाएगा आपका यहाँ पे 2 1/3। तो फोर्थ ऑप्शन आपका यहाँ से करेक्ट हो गया। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। क्या कहता है हमारा अगला क्वेश्चन कि एक संख्या A B से 40% कम है, B A से कितना प्रतिशत अधिक है। ऐसे क्वेश्चन अक्सर आपके एग्ज़ाम में पूछे जाते हैं। तो यहाँ पे जो भी फॉर्मूला और सॉल्यूशन लगेगा वो मैं आपको पूरा बताऊंगा। सबसे पहले आप अपना सॉल्यूशन कीजिए और आप अपना जो भी आंसर है वो निकाल के रख लीजिए। फिर जो भी मैं आपको आंसर बताऊंगा उससे मैच कर लेना, टैली कर लेना और देख लेना आपका गलत है कि सही है। तो फटाफट से सॉल्यूशन करते रहिए। तो दोस्तों आपको इसका सॉल्यूशन बता देता हूँ सबसे पहले, और आपने अगर आंसर निकाला है तो सेकंड ऑप्शन आपका यहाँ से करेक्ट हो जाएगा 66 2/3%। अभी कैसे आया देख लेते हैं। एक आपका सिंपल सा, देखिए एग्ज़ाम में यहाँ 40% है, 20 30 60 70 कितना भी परसेंट हो सकता है। अगर सेम यही लैंग्वेज का क्वेश्चन आता है तो आपका सिर्फ और सिर्फ एक फार्मूला लगेगा, उससे आपका पूरा का पूरा आंसर आ जाएगा। फार्मूला क्या है वो लिख लीजिए, अगर आपको पता है तो अच्छी बात है, नहीं पता है तो ज़रूर लिख लेना। R/100 - R मल्टीप्लाई बाय 100, और आगे परसेंटेज का साइन है ही, जो भी आएगा आंसर वो परसेंटेज में आएगा। ये आपका बस एक फार्मूला है। R की जगह आपको लिखना है ये जो परसेंट है ना 40, ये लिखना है। तो 40/100 - 40, ये पूरा लिख के बता रहा हूँ ताकि आप समझ जाओ, मल्टीप्लाई बाय 100। तो यहाँ से क्या आ जाएगा 40 डिवाइडेड बाय 60 मल्टीप्लाई बाय 100। सिंपल सी बात है। आगे आपको सिंपल कैलकुलेशन करनी है, जैसे कि 0 से 0 काट दो, ये तो आप कर ही सकते हो। ये आपका 2 से हो जाएगा, ये आ जाएगा ऊपर 20, ये आ जाएगा आपका 3। तो 20 को 10 से मल्टीप्लाई करो तो ये आपका आ जाता है 200, और 200 को डिवाइड करना है आपको 3 से, और इसे भी आपको मिक्स फ्रैक्शन में निकालना है। जैसा कि मैंने अभी पिछले क्वेश्चन में आपको बताया था कि कैसे निकालते हैं मिक्स फ्रैक्शन, और वो जो आंसर आपका आएगा वो आ जाएगा 66 2/3, यानी कि आपका जो करेक्ट ऑप्शन होगा वो हो जाएगा सेकेंड वाला। तो ये आपका हो गया पूरा का पूरा क्वेश्चन। फिर से देख लेना, अगर क्वेश्चन नहीं समझ में आता है तो एक बार फिर से देख लेना। बाकी ऐसा इसमें कुछ है नहीं, फार्मूला जो मैंने आपको बताया वो याद रख लेना और वो लिख के रख लेना। बस फार्मूला लगाना है और सिंपल सी कैलकुलेशन करनी है, आपका आंसर आ जाएगा। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगले क्वेश्चन में क्या करना है आपको, बेसिकली ये जो इक्वेशन है इसे सॉल्व करना है। थोड़ी सी ट्रिकी इक्वेशन है लेकिन हो जाएगी। क्या है आपको सामने देख लीजिए, 64 है, पावर में है -2/3, ठीक है। ये जो ऊपर लिख रखा है ये है -2/3, फिर मल्टीप्लाई 1/4 टू द पावर -3 इक्वल्स टू क्वेश्चन मार्क दे रखा है। इसको सॉल्व कीजिए और जो भी आंसर आता है वो आप बताइए। फटाफट से करना है इस क्वेश्चन को, जितना जल्दी हो सके उतना कर लीजिए, और मैं आपको इसका आंसर बता दूंगा। फिर पूरा सॉल्यूशन भी हम आगे करेंगे, लेकिन ऐसे जो क्वेश्चन है हो सकता है इसमें और भी कुछ ऐड हो गया आपके पास एग्जाम में आ जाए, तो ऐसे जो ट्रिकी क्वेश्चन है वो घर पे करते रहना, और जब तक सॉल्व नहीं करोगे ऐसे क्वेश्चन बिल्कुल समझ नहीं आएंगे। यहाँ पे इसका पहला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा 4, इसका जो फाइनल आंसर आएगा वो आएगा 4। अब कैसे आएगा थोड़ा सा वो भी देख लेते हैं। देखिए 64 है ना, उसको आप क्या लिख सकते हो, 4 का क्यूब, तो 4 का क्यूब ही तो है 64, तो हो गया 4 का क्यूब। और जो पावर में है हमारे पास पहले से क्या है 2/3, और मल्टीप्लाई में हमारे पास है 1/4 टू द पावर -3। अब देखिए 1/4 टू द पावर -3 को हम क्या लिख सकते हैं 4 टू द पावर 3, क्योंकि जब वैल्यू रेसिप्रोकल होती है ना, जो ऊपर वाला जो साइन होता है पावर का वो चेंज हो जाता है, माइनस है तो प्लस हो जाता है, प्लस होता है माइनस हो जाता है। ये चीज़ आप समझ लेना, यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं होगी। अब देखिए ये वाला जो पोर्शन है ना इसे सॉल्व करना है, तो 4 का क्यूब है तो 4 का क्यूब लिख लो। ऊपर जो पावर है ना -2/3 वो पावर में पावर है, तो इसलिए ये आपका जो साइन है वो मल्टीप्लाई में चेंज हो जाएगा, तो मल्टीप्लाई -2/3, वो तो -2/3 रहेगा, बीच में आ जाएगा मल्टीप्लाई, 3 से 3 आपका कैंसिल हो जाएगा, है ना। और आगे हमारे पास वैल्यू में क्या था 4 की पावर 3, ये तो हमारे पास वैल्यू पहले से ही थी। अब आपके पास क्या बचा, एक तो बचा 4 टू द पावर -2 और एक बचा आपका 4 का क्यूब, यानी कि यहाँ लिख देता हूँ 4 की पावर -2 बच गया, और मल्टीप्लाई में आपके पास बच गया 4 की पावर 3। ऐसे केस में जिन्हें भी नहीं पता है सुन लेना, अगर बेस सेम हो यानी कि नीचे दोनों वैल्यू सेम हो, दोनों की तरफ आपका 4 है और बीच में आपका मल्टीप्लिकेशन का साइन हो, तो आपको क्या करना है, जो पावर है उनको ऐड करना है, यानी कि 4 पावर में क्या है -2 + 3, तो ये आपका बच जाएगा 1, यानी कि 4 की पावर 1 का क्या मतलब होता है 4 ही होता है। तो आपका यहाँ पे पहला ऑप्शन करेक्ट होगा। इसे फिर से देख लेना, अगर नहीं समझ में आता है सिंपल से बस कैलकुलेशन है, आपको थोड़ा सा दिमाग लगाना है, बाकी यहाँ पे कुछ भी ऐसी नई चीज़ नहीं है। तो ये हो गया क्वेश्चन। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन क्या कहता है हमारा कि 8 व्यक्तियों के औसत भार में
2.5 किलोग्राम यानी कि 2.5 किलोग्राम की वृद्धि हो जाती है जब उनमें से एक 65 किलोग्राम भार के व्यक्ति के स्थान पर एक दूसरा व्यक्ति जाता है। उस नए व्यक्ति का भार क्या होगा, यह आपको बताना है। अगर आपको आता है तो जल्द से जल्द कीजिए और जो भी इसका आंसर है वो सोच के रखिए। फिर हम जब सॉल्यूशन करेंगे इसका भी तो आप मैच कर लेना, आपका जो भी आंसर आ रहा है वो मैच कर लेना। तो आप दोस्तों क्वेश्चन कर रहे होंगे, फटाफट से जो भी सॉल्यूशन है निकालिए। तो देखिए यहाँ पे जो इसका करेक्ट ऑप्शन होगा पहले मैं आपको वो बता देता हूँ, फिर हम इसका पूरा सॉल्यूशन करेंगे। तीसरा ऑप्शन आपका यहाँ से करेक्ट हो जाएगा। जो नए व्यक्ति का भार है वो होगा 85 kg यानी कि 85 किलोग्राम। कैसा आया, सिंपल सा है। ऐसा जब भी एग्जाम में क्वेश्चन आए क्या करना है, नए व्यक्ति का भार निकालने के लिए आपको क्या करना है, जो भी पुराना व्यक्ति जो निकला है वहाँ से, उस स्थान से जो निकला है उसका भार लिखना है। यानी कि जो निकला है उसका भार कितना है, 65 किलोग्राम लिख दिया। उसके बाद आपको करना है प्लस कितना औसत भार में वृद्धि हुई है 2.5 किलोग्राम की, और व्यक्ति कितने हैं 8, यानी कि टोटल जो 8 व्यक्तियों का भार बढ़ेगा वो कितना बढ़ेगा, 8 × 2.5। बस सिंपल सा ये करना है, आपका डायरेक्टली आंसर आ जाएगा। कैसा आएगा, 65 तो ये है ही, 8 × 2.5 आपका हो जाएगा 20। तो 65 + 20 85। तीसरा ऑप्शन आपका यहाँ से करेक्ट हो गया। सिंपल सा है, बस ऐसा जब भी क्वेश्चन आए आपको यही एक ट्रिक अपनानी है, इससे आपका डायरेक्टली आंसर आ जाएगा। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। क्या कहता है हमारा अगला क्वेश्चन कि 1980 रुपये को ABC में इस तरह विभाजित करें कि A का आधा भाग, B का 1/3 भाग और C का 1/6वां भाग बराबर हो, तो B का भाग कितना होगा। इन तीनों में से आपको निकालना है कि B का जो पार्ट होगा वो कितना होगा 1980 रुपये में से। तो फटाफट से जो भी आपको कैलकुलेशन पता हो वो कीजिए और आंसर सोच के रखिए, फिर हम इसका पूरा का पूरा सॉल्यूशन करेंगे। इसलिए मैंने आपको कहा था कि पेन पेपर लेके बैठना, ताकि जो भी क्वेश्चन हो आप सॉल्व कर सको अपने बेसिस पे, ताकि आपको भी पता चल सके कि आपका कितना सही हो रहा है। और जो भी क्वेश्चन हो, सबसे पहले अगर मैं जल्दी भी बता देता हूँ आंसर आपको, तो आप वीडियो पॉज करके पहले खुद सॉल्व करना, तभी आपको चीज़ें ज़्यादा समझ में आएगी। तो देखिए यहाँ से इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा फोर्थ वाला, अपना आंसर मैच कर लेना। 540 रुपये B का भाग होगा। कैसा आया वो हम अब देखते हैं। देखिए ABC का जब हम रेशियो निकालते हैं ABC का, तो हम देखिए ये आधा भाग यानी कि 1/2, 1/3 भाग यानी कि 1/3 और C का है 1/6। तो हम इसे ऐसे भी तो लिख सकते हैं रेशियो के फॉर्म में 2:3:6, क्योंकि इक्वल बता रखा है। ठीक है, अब ये तो हो गया बात इनके रेशियो की। निकालना है आपको B का भाग, तो B का कितना है 3 है ना, तो जब भी 3 में से 1 का निकालना हो तो वो सबसे ऊपर आ जाता है 3, बाकी जो तीनों बचते हैं तीनों को कर देते हैं ऐड, और वो लिखा जाता है उसके जस्ट नीचे। कैसे, 2 + 3 + 6, और उसे मल्टीप्लाई कर दिया जाता है उस वैल्यू में से जितने टोटल रुपए हैं तीनों के, यानी कि यहाँ पे है 1980। बस इस सिंपल कैलकुलेशन को आपको सॉल्व करनी है। ये आ जाएगा आपका 11, ठीक है, नीचे 3/11, और ये आपका मल्टीप्लाई में हो जाएगा 1980। तो 11 को इससे काट सकते हो, ये हो जाएगा 180 टाइम्स, ठीक है, और 180 × 3 आपका हो जाता है 540। तो आपका कौन सा ऑप्शन करेक्ट हो गया, फोर्थ वाला, क्योंकि मैंने आपको पहले ही बता दिया है। तो ये आपका पूरा का पूरा इसका सॉल्यूशन है। देख लेना ढंग से, और नहीं समझ में आए तो फिर से एक बार देख लेना, ताकि पूरी चीज़ें आपकी क्लियर हो जाए। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। क्या कहता है हमारा अगला क्वेश्चन कि एक आयत जिसकी एक भुजा यानी कि एक साइड, आयत क्या है आपका रेक्टेंगल, जिसकी एक भुजा यानी कि एक साइड 144 मीटर लंबी है, ठीक है, लेंथ है, का क्षेत्रफल एक वर्ग के क्षेत्रफल के समान है। यानी कि जो रेक्टेंगल का, आयत का जो क्षेत्रफल है, एरिया है, वो किसके क्षेत्रफल यानी कि एरिया के बराबर है, वर्ग यानी कि स्क्वायर के। यहाँ तक चीज़ें क्लियर है, समान है। जिसकी एक भुजा किसकी, वर्ग की यानी कि स्क्वायर की एक साइड आपको दे रखी है 84 मीटर, और स्क्वायर की तो सारी साइड इक्वल होती है, यानी कि हर एक साइड आपकी 84 मीटर है। आयत की चौड़ाई कितनी है, ये जो आयत है आपका रेक्टेंगल है, इसकी चौड़ाई कितनी है ये आपको पता करनी है। तो बहुत ईजी सा क्वेश्चन है, जिन्हें भी आता है फटाफट से कीजिए, जिन्हें नहीं आता है वो वेट कीजिए सॉल्यूशन के लिए, जब तक आप अपनी ट्रिक्स वगैरह लगाइए। फटाफट से कीजिए ताकि मैं आपको पूरा का पूरा सॉल्यूशन समझाऊं। और चलिए सबसे पहले मैं आपको इसका आंसर बता देता हूँ, मैच कर लेना आप अपने आंसर के साथ। तीसरा ऑप्शन आपका यहाँ से करेक्ट हो जाएगा 49 मीटर। जो आयत की जो चौड़ाई निकलेगी वो निकलेगी 49 मीटर।
कैसा है, देखिए सिंपल सी बात है, इन्होंने दे रखा है कि आयत का और वर्ग का क्षेत्रफल बराबर है, तो क्षेत्रफल का दोनों का फॉर्मूला लगा दीजिए, उन दोनों को इक्वेट कर दीजिए। आयत का जो क्षेत्रफल है उसका फॉर्मूला होता है लेंथ इंटू ब्रेथ। लेंथ आपको दे रखी है 144 मीटर, ब्रेथ यानी कि चौड़ाई आपको पूछी गई है, तो उसके स्थान पर आप लिख सकते हो x, लिख दिया। दोनों का क्षेत्रफल बराबर है तो बराबर कर दीजिए, और दूसरे का यानी कि जो आपका वर्ग है उसका क्षेत्रफल निकालने के लिए फॉर्मूला होता है साइड स्क्वायर। तो साइड आपको दे रखी है 84 मीटर, 84 इंटू 84, बस ये कैलकुलेशन करनी है, इसके अलावा आपका कुछ भी नहीं है। तो x बराबर 84 मल्टीप्लाई बाय 84 अपॉन 144, बस इस कैलकुलेशन को सॉल्व कर लीजिए, आपकी x की वैल्यू आपकी यहाँ से आ जाएगी 49। इतनी कैलकुलेशन तो आप खुद ही कर सकते हो, इसमें कोई दिक्कत आपको आएगी नहीं। सिंपल से यहाँ पे जो भी कटा के निकलेगा वो आपका फाइनली आपका आंसर आ जाएगा 49 मीटर। तो जो ट्रिक थी वो मैंने आपको बता दी है, x की वैल्यू डायरेक्टली आ जाएगी 84 इंटू 84 अपॉन 144, इसे सॉल्व करो आपका आंसर आएगा 49 मीटर। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। क्या कहता है हमारा अगला क्वेश्चन कि क्रमागत 7 धनात्मक पूर्णांकों का औसत 26 है, इनमें सबसे छोटा पूर्णांक क्या है। यहाँ पे बहुत ही अच्छी सी मैं आपको ट्रिक बताऊँगा, ऐसी ट्रिक होगी जिसमें क्वेश्चन को आपको बिना पेन पेपर लगाए सॉल्व कर लोगे, ठीक है, वो पूरा का पूरा बताऊँगा। पहले आप अपनी ट्रिक से इसका आंसर निकालिए, फिर मैं आपको इसका पूरा सॉल्यूशन बताऊँगा कि कैसे इसका आंसर आ जाएगा बिना आपके सॉल्यूशन किए, बिना कोई पेन पेपर को हाथ लगाए कैसा आता है वो मैं आपको यहाँ पे बताऊँगा। देखिए यहाँ पे जो सबसे छोटा पूर्णांक होगा वो होगा 23, यानी कि तीसरा ऑप्शन आपका यहाँ से करेक्ट हो जाएगा 23। अब वैल्यू कैसे आई, देखिए कुछ नहीं करना है, जब भी ऐसा क्वेश्चन है 7 का क्रमागत 7 धनात्मक पूर्णांक, यानी कि जो पॉजिटिव आपके नंबर्स है कंटिन्यू में 7 है, कोई भी ले लो 7, कभी भी ऐसा क्वेश्चन खुद करके देख लेना। ये क्वेश्चन है जैसे एवरेज आ रहा है 26, आप कोई भी लगातार 7 वैल्यूज़ ले लेना, किसी नंबर से स्टार्ट करके, यानी कि 1 से स्टार्ट करके 7 तक ले लो, चाहे कहीं से और स्टार्ट करके कहीं तक ले लो। इसमें होता क्या है, ये जो एवरेज होता है ना, ये इसकी 4th वैल्यू होती है। टोटल जो 7 वैल्यू होती है ना, उसमें से ये इसकी मिडल वैल्यू होती है। जो एवरेज होता है वो होता है मिडल, यानी कि 3 इसके इस साइड होती है और 3 इसके इस साइड होती है। तो 26 है, फिर 27, 28 और 29, और इस साइड हो जाएगी आपकी 23, 24 और 25। तो आपको पहली वैल्यू पूछी थी 23, अगर दूसरी पूछे तो 24, फिर आ जाएगा आपका 25, और ये बीच में है एवरेज यानी कि 26, फिर 3 इस साइड आ जाएगी 27, 28, 29। तो एग्जाम में कभी भी ऐसा क्वेश्चन है, मैं तो ये नहीं कहूँगा कि 26 है, 26 की जगह कुछ और रख के देख लेना, तो आपका आंसर आपको खुद मिल जाएगा। 7 कंटिन्यू वैल्यूज़ ले लो, उनका एवरेज निकालो, तो एवरेज कौन सा आएगा, उसकी जो मिडल वैल्यू है वही उसका एवरेज होगा। तो एवरेज अगर आपको दे रखा है, औसत आपको दे रखा है, तो आपको चाहे कोई भी वैल्यू पूछे, पहली पूछे, दूसरी पूछे, तीसरी, फिर चौथी के बाद 5वीं, 6ठी, 7वीं, कोई भी वैल्यू पूछे, आप इजीली इसका जवाब दे पाओगे। तो ये इसकी पूरी ट्रिक थी। और आज के दोस्तों 10 क्वेश्चन कंप्लीट हो चुके हैं। फटाफट से आपका जो भी स्कोर रहा हो कमेंट करके बता दीजिए, और कोई भी आपका डाउट रहता है किसी भी चीज़ को लेके वो आप कमेंट कर सकते हो। ये वाला वीडियो कैसा लगा, अच्छा लगा है तो लाइक कीजिए, कोई भी डाउट रहता है तो कमेंट कीजिए, और चैनल पे पहली बार आए हो, पहली बार विजिट कर रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को क्लिक जरूर करना। तो दोस्तों धन्यवाद, मिलते हैं एक वीडियो में।